आज हम बात करेंगे बहुत ही अच्छे कफ सिरप के बारे में, जो कि है स्टॉबल कफ सिरप। ये एसबीएल वालों का है और ये ऐसी खांसी में काम आता है जहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा ड्राई कफ हो रहा हो, बहुत ज़्यादा आपको गले के अंदर बहुत ज़्यादा कफ जमा हो रहा हो, जहाँ आपको लैरिंजाइटिस या ब्रोंकाइटिस के बाद कफ देखने को मिल रहा हो, गले में बहुत ज़्यादा स्वेलिंग आ गई हो, ऐसा लग रहा हो कि बहुत ज़्यादा गले में दर्द हो, सोर थ्रोट हो रहा हो, तो ऐसी खांसी में आप ये स्टॉबल कफ सिरप यूज़ कर सकते हैं। सो बहुत ही अमेजिंग होम्योपैथिक मेडिसिन बनी हुई है, जो कि है पल्सिटिला, रोमैक्स, जस्टिका, इपिकेक, स्पॉन्जिया, कॉकस, ड्रोसेट। काफी सारी होम्योपैथिक मेडिसिन इसमें डली हुई है, इसका कॉम्बिनेशन है और ये बहुत ही अच्छी सेफ होम्योपैथिक कफ सिरप है, जो आप चिल्ड्रंस को भी दे सकते हैं और एडल्ट्स का डोज होने वाला है 2.5 ml। आप बच्चों में दे सकते हैं और एडल्ट में आप 5 ml दिन में 4 बार।